अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब के चैनल में। गाइस ये देखिए बहुत सारा पतंगों का स्टॉक आ चुका है हमारे शॉप पर, तो फटाफट आइएगा। और लिमिटेड स्टॉक है। अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या क्या कारीगरों की पतंगे आई हैं हमारे शॉप पर, तो जाकर फुल वीडियो अपलोड हो गई होगी हमारे यूट्यूब के चैनल पे, तो जाके देख सकते हैं। और साथ ही साथ सद्दी की भी स्टॉक आई हुई है हमारे पास, ठीक है, तो वो उसकी भी अपडेट आ जाएगा। ठीक है, तो या तो हमने अपलोड कर दिया होगा, तो जाकर आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, वीडियो सद्दी की कौन से कारीगरों की आई है। और पतंगे तो आप देख ही रहे हैं, बहुत सारी आई हुई है हमारे पास। तो फटाफट आइए, ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस करिए, ताकि मैं आपको आपकी पतंगे आप तक पहुंचवा दूं। ठीक है, तो इस तरीके के अपडेट के साथ आपको मिलता हूं अपने यूट्यूब के चैनल में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।